بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن فراس عن عطية عن أبي سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرائي يرائي الله به ومن يسمع يسمع الله به قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. یہ روایت ترمذی شریف کی ہے. باب ما جاء فی الرياء والسمعۃ. اور اس میں یہ روایت حضرت ابو سعد رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. وہ روایت کرتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص کوئی عمل لوگوں کو دکھلانے کے لیے کرے گا اللہ پاک وہ عمل لوگوں کو دکھلا دیں گے اور جو سنوانے کے لیے کرے گا اللہ پاک لوگوں کو وہ عمل سنوا دیں گے. اور آگے روایت میں ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ پاک اس پر رحم نہیں کرتا. تو یہ من یرائی یرائی اللہ بہ ومن یسمع یسمع اللہ بہ, ایک ترجمہ ایک مطلب تو وہ عمل لوگوں کو دکھلا دیں گے, اس کی تعریفیں بھی ہو جائے گی, لیکن اس عمل کا آخرت میں کوئی اجر نہیں ہوگا. اللہ پاک کے ہاں پھر اس عمل پر کوئی اجر نہیں ہے, اللہ پاک کے ہاں کوئی حیثیت نہیں ہوگی. اور جو شخص لوگوں کو سنانے کے لیے کوئی عمل کرے گا اللہ پاک سنوا دیں گے, مخلوق تک اس کی شہرت پہنچ جائے گی, اس کی تعریف ہو جائے گی, یہ مشہور ہو جائے گا, لیکن پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. دوسرا مطلب علماء نے اس کا یہ بیان کیا ہے کہ جو شخص لوگوں کو دکھلانے کے لیے کوئی عمل کرے گا اللہ پاک قیامت کے دن اس کے عیوب لوگوں کے سامنے کھول دے گا, اور جو شخص شہرت کے لیے کوئی کام کرے گا اللہ پاک اس کو قیامت میں ذلیل اور رسوا کر دیں گے. یہ دونوں مطلب اس کے بیان کیے گئے ہیں. تو بہرحال اس حدیث میں ریاکاری کی مذمت بیان ہوئی کہ انسان دنیا میں کوئی بھی عمل کر لے, چاہے وہ عمل عبادات کے قبیل میں سے ہو, چاہے وہ عمل معاشرت و اخلاق میں سے ہو, معاملات میں سے ہو, دین کے کسی شعبے سے بھی تعلق رکھتا ہو, عمل کی بنیاد اخلاص پر ہوتی ہے. کہ انسان وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے کرے تب یہ عمل اللہ پاک کے ہاں مقبول ہوتا ہے, اور خدا نخواستہ اگر کوئی عمل اخلاص سے خالی ہو, اس میں نمود و نمائش کا عنصر شامل ہو, ریاکاری کا جذبہ شامل ہو, دکھلاوے کی خواہش ہو, پھر اس عمل کی اللہ پاک کے نزدیک کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اب بعض دفعہ یہ ہو جاتا ہے کہ انسان دکھلاوے کے لیے کرتا ہے, شہرت کے لیے, دنیا میں وہ بدلہ مل جاتا ہے, اللہ پاک اس کو مشہور کر دیتے ہیں, اس کی واہ واہ بھی ہو جاتی ہے, اور لوگوں میں بڑی تعریفیں اور چرچا ہوتا ہے. میں نے اس حدیث میں کہ اللہ پاک دکھلا دیں گے لوگوں کو, سنوا دیں گے لوگوں کو, لیکن یہ دنیا میں ہوگا, بس آنکھیں بند ہوگی, اس کی اس عمل کی کوئی حیثیت اللہ پاک کے یہاں نہیں ہوگی. اور وہ انسان جس نے عمل کیا لیکن مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا تھا, نہ مخلوق سے شہرت کا تعریف کا طالب تھا, نہ دکھلاوا مقصود تھا, صرف اپنے اللہ پاک کی رضا کے لیے کیا کہ میرا رب جانتا ہے یہ عمل, تو یہ عمل اللہ پاک کے ہاں مقبول ہوگا, آخرت میں اس کا بدلہ اس کو دیا جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جس عمل میں جتنا اخلاص ہوتا ہے قیامت کے دن میزان عدل میں, ترازو میں, وہ عمل اتنا بھاری ہوگا. یاد رکھیں عمل کی کثرت اصل مقصود نہیں ہے, عمل میں اخلاص مقصود ہے, اور عمل میں وزن پیدا ہوتا ہے اخلاص کے ساتھ. اسی لیے علماء نے لکھا ہے نا کہ قیامت کے دن جو اعمال تولے جائیں گے تو بعض اعمال وہ ہوں گے جو ردی کے بھاؤ تلیں گے,
पांच लोगों के अमल लोहे के भाव तुलेंगे, किसी के सोना चांदी के भाव तुलेंगे। दुनिया में आप देखते हैं ना, हर चीज़ का एक वज़न होता है, रद्दी होती है, वो कितनी ही वज़नी क्यों ना हो, कबाड़ है, काट कबाड़ है, रद्दी है, लेकिन उसकी कोई हैसियत वक़ात नहीं होती, वो दर्जा नहीं होता। लोहा है वो मनोटनो है, उसकी हैसियत है किसी न किसी दर्जे में। चांदी है, अब चांदी का वज़न कम होगा उसके मुकाबले में, लोहा बहुत वज़नी है लेकिन उस चांदी की कीमत बहुत ज़्यादा है। सोना है, सोना मामूली, हम कह रहे भाई एक कैरेट है, दो कीरात है, मामूली सा होगा, हज़ारों रुपए में कीमत है उसकी। हीरा है, डायमंड होता है, वो इतना मामूली सा होगा, करोड़ों रुपए में कीमत होगी। चीज़ की हकीकत में फ़र्क है, ज़ाहिरी हुजूम को नहीं देखा जा रहा। तो बाज़ इंसानों के आमाल इतने इखलास पर मबनी होते हैं जैसे हीरा जवाहरात होते हैं, उस तोल में जाएंगे। बाज़ लोगों के आमाल इखलास वाले होते हैं, सोने जैसे सोना होता है, बाज़ लोगों के चांदी जैसे होंगे, बाज़ लोगों के लोहे जैसे, और बाज़ लोगों के ऐसे होंगे कि उसकी कोई हकीकत नहीं होगी जो इखलास से खाली हो। इसीलिए हदीस मुबारक आप हज़रात सुनते हैं, सुनी होगी कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल इम्रिम मा नवा। ये हदीस आप इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बिल्कुल इब्तिदा में लाए हैं, इसी तरह बाज़ और किताबों में रियाउस सालिहीन वगैरह में भी बिल्कुल इब्तिदा में है कि आमाल का दारोमदार नियत पर है। इस हदीस का यही मतलब है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, इंसान के अमल का दारोमदार नियत पर है। देखिए दुनिया में इंसान किसी की खिदमत करता है, अब हो सकता है कि इंसान ये खिदमत कर रहा है लेकिन, और बहुत ज़्यादा कर रहा है, लेकिन खुदा ना खास्ता इससे मकसूद मफादात का हुसूल है, अपना काम निकलवाना है। तो बाज़ दफ़ा ये है कि वो इंसान को पता भी चल जाता है कि ये मेरी खिदमत कर रहा है, आगे पीछे हो रहा है, लेकिन इसका अपना मकसद है। तो आप बताएं कि फिर इंसान की निगाहों में, इंसान के यहाँ उस शख्स की कोई हैसियत नहीं रहती। इसके बरक्स दूसरा इंसान है, वो ज़्यादा खिदमत नहीं कर रहा, मैं समझ रहा हूँ ये मेरे साथ मुखलिस है, मेरी ज़्यादा मोहब्बत उसके साथ होगी, ऐसा है या नहीं। एक शख्स ज़ाहिरी बहुत ज़्यादा आगे पीछे हो रहा है लेकिन मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि ये मुखलिस नहीं है, दूसरा शख्स बहुत ज़्यादा आगे पीछे नहीं हो रहा लेकिन उसके कल्ब में मेरे लिए इखलास है, मेरी नज़र में किसकी अहमियत ज़्यादा होगी, उसकी के जो बहुत ज़्यादा सलाम दुआ तो नहीं कर रहा ना आगे पीछे हो रहा है, लेकिन जी हुजूरी भी नहीं कर रहा लेकिन वो मेरे साथ मुखलिस है। और ये भी हो सकता है मुझे पता ही नहीं चले, दिल के हाल से इंसान वाकिफ़ नहीं होता पूरे तौर पे, लेकिन जिस ज़ात की इबादत इंसान करता है, जिस ज़ात के लिए अमल करता है, वो अलीमुम बिज़ात सुदूर है, उससे दिल की हालत नहीं छुपती, उससे दिल की हालत नहीं छुपती। मैं अगर नमाज़ पढ़ रहा हूँ, मेरे दिल में खुदा ना खास्ता एक जज्बा है कि लोग तारीफ़ कर लेते कि कितने लंबे सजदे और रुकू है, खुदा ना खास्ता, तो अल्लाह पाक दिल की हालत जानते हैं, अल्लाह पाक के यहाँ उस नमाज़ की कोई हैसियत नहीं रही, क्यों, वो मखलूक को दिखाने के लिए किया। इखलास बहुत बड़ा अमल है। चौथी बात ये समझ लें कि इखलास के साथ उस अमल का सही होना भी ज़रूरी है। क़ुरान करीम में अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा, मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा। उलमा ने लिखा है दो बातें ज़िक्र हुई, एक ये कि अमल में इखलास का होना ज़रूरी है, दूसरा हुनफा से पता चला कि उस अमल का रास्ता भी सही होना ज़रूरी है, सही तरीक़े पर हो, रास्ता गलत ना हो, तरीक़ा गलत ना हो, दोनों चीज़ें ज़रूरी। नफ्स से इखलास है, रास्ता गलत है, तरीक़ा गलत है, तब भी वो अमल बेकार है। मिसाल के तौर पे मैं कोई अमल कर रहा हूँ और उसको सवाब समझ के कर रहा हूँ, सवाब समझ के कर रहा हूँ, मिसाल दे देता हूँ आसानी के लिए, बाज़ औकात मकरूह औकात है, उसमें नमाज जायज़ नहीं होती, लेकिन भाई इस वक्त भी इबादत करनी चाहिए, मैं इस वक्त भी पढ़ता हूँ नमाज, ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल पढ़ लूँ, नमाज कबूल होगी, बल्कि जान बूझ के करूँगा तो सख्त गुनाहगार हो जाऊँगा। मैं कोई अमल कर रहा हूँ दीन में अपनी तरफ से इजाफा करके कि भाई ये तरीक़ा है, इसमें सवाब है, और वो तरीक़ा हुज़ूर अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है, मैं जितने भी मैं बड़े इखलास से कर रहा हूँ भाई, मैं तो इखलास से कर रहा हूँ, जितने इखलास से भी करूँ लेकिन अगर वो तरीक़ा सही नहीं है,
वो साबित नहीं है कुरान और हदीस से। इखलास अपनी जगह है लेकिन तरीक़ा जब गलत है तो उस अमल में कोई सवाब नहीं। मिसाल के तौर पे मुझे जाना है मस्जिद, मैं घर से निकला और बड़े इखलास के साथ कि मस्जिद जाके जमात से नमाज़ पढ़नी और वाकई इखलास है, लेकिन मस्जिद का रास्ता इख्तियार करने के बजाय मैं दूसरे रास्ते पे चला गया, मैं मस्जिद जा सकूँगा? बड़े इखलास के साथ मैं जा रहा हूँ मस्जिद की नीयत से, लेकिन रास्ता ही मैंने दूसरा चुना है तो मैं मस्जिद नहीं पहुँच सकूँगा। तो रास्ते का ठीक होना, तरीक़े का ठीक होना भी ज़रूरी है। और सिर्फ तरीक़ा ठीक है, इखलास नहीं है, तब भी काम नहीं बनेगा, तब भी काम नहीं बनेगा। कि अमल बहुत अच्छा है, मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ और लंबी लंबी रकातें पढ़ रहा हूँ, रुकू भी से सजदे भी तवील है, लेकिन खुदा ना खास्ता अगर दिल में ये ख्याल आया कि लोग देख ले, करीब वाले तारीफ़ करें कि इस शख्स की नमाज़ कितनी अच्छी है, मैं लाखों रुपये खर्च करके हज पर जा रहा हूँ, खुदा ना खास्ता दिल में नियत आए कि देखे लोग तारीफ़ करें और हर एक को बताऊँ मैं इस साल हज पे जा रहा हूँ और ये मेरा दसवां हज होगा, छठा हज होगा, सातवां हज होगा। रियाकारी जिस अमल में आ जाती है फिर उस अमल में वज़न बाकी नहीं रहता। तो दोनों चीज़ें समझ लें कि अमल में इखलास का होना भी ज़रूरी और उस अमल का दुरुस्त तरीक़े पर होना भी ज़रूरी है कि वह अमल सही हो। देखिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मामला क्या था, आप नमाज़ पढ़ाते थे, आप अलैहिस्सलाम फरमाते रहे बाज़ मरतबा मैं नमाज़ मुख्तसर कर देता हूँ, बच्चों के रोने की आवाज़ आती है, आ जाती है। उस ज़माने में ख़वातीन भी मस्जिद में जमात से शरीक होती थी, तो आप अलैहिस्सलाम बाज़ मरतबा जमात की नमाज़ को मुख्तसर पढ़ाते थे। किस लिए? कि ख़वातीन भी आती हैं, बच्चे रो रहे हैं, इन ख़वातीन को तकलीफ़ होगी, बूढ़े भी आते हैं, कमज़ोर भी आते हैं, वो तहम्मुल नहीं कर सकेंगे तवील नमाज का। लेकिन जब आप तन्हा नमाज़ पढ़ते थे, इतनी तवील नमाज होती थी आपकी कि आपके कदम मुबारक पे सूजन आ जाती थी, तवर्रमत कदमाहू के अल्फाज हदीस में, आप समझ रहे हैं? इज्तिमाईयत के साथ आप पढ़ रहे हैं तो रियायत कर रहे हैं हर एक की, तन्हा पढ़ रहे हैं तो इतनी तवील पढ़ रहे हैं कि इंसान तसव्वुर, रुकू तवील, सजदा तवील, क़याम बेइंतहा तवील। हमारा मामला इसके बरक्स जा रहा है, हम अगर अवामी इज्तिमा में या एक जमात के साथ कोई अमल करेंगे तो फिर बड़े तवील तवील और बड़ा बना के, तन्हा करेंगे तो जल्दी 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 पढ़ लें। आप अलैहिस्सलाम का अमल इसके बरक्स था। तो अमल वो अल्लाह पाक के यहाँ वज़नी होता है जिस अमल में इखलास अंदर होता है। इसी तरह एक बात ये समझ लें, उलमा ने लिखा है कि इंसान में अगर इखलास है, इंसान का दुनियावी काम भी क्या बन जाता है, दीन बन जाता है, और दुनियावी काम पर भी अल्लाह पाक इसको अजर देते हैं, लेकिन वो सही नियत से इखलास के साथ हो। हज़रत डॉक्टर अब्दुल हय आरिफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दीन ज़ाविया निगाह बदलने का नाम है, दीन सिर्फ़ ज़ाविया निगाह बदलने का नाम है, वो दुनिया आपके लिए दीन बन जाएगी। लेकिन बहुत सारे काम ऐसे हैं जो दुनिया के काम हैं, मैं सुबह दुकान पे जाके बैठता हूँ, कारोबार करता हूँ, तिजारत कर रहा हूँ, ऑफिस में जाके बैठ रहा हूँ, मुलाजिमत कर रहा हूँ, बीवी बच्चों के लिए कमा रहा हूँ, इसलिए कि एक रूटीन है कि मेरे ज़िम्मे है, मैंने निकाह किया है, बीवी का नान नफका बच्चों का वो मेरे ज़िम्मे है, इखलाकी फ़र्ज़ है मेरा। लेकिन अगर मैं इसमें नियत कर लूँ कि तिजारत हलाल कमाना ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और अपनी औलाद को, बीवी बच्चों को हलाल खिलाना ये सुन्नत है, इस नियत से अगर इंसान दुकान पे बैठ रहा है, कारोबार कर रहा है, मुलाजिमत कर रहा है, ये इसके लिए अजर व सवाब का बाइस है, दुनियावी काम भी है, इसको अजर भी मिल रहा है। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं जब खाने पर बैठता हूँ, खाने के दस्तरखान पर, देखिए हम रोज़ाना खाना खाते हैं ना, लेकिन हम कोई नियत नहीं करते, बस एक रूटीन है कि भाई भूख लग रही है, खाना खा रहा हूँ। हज़रत फरमाते मैं फ़ौरन शुरू नहीं करता, मैं दिल में तसव्वुर करता हूँ कि इतना लजीज़ खाना है ये मैं खाऊँगा, लेकिन क्यों खा रहा हूँ? पेट भरने के लिए नहीं, मैं नियत कर लेता हूँ कि मैं ये खाना खा रहा हूँ इसलिए कि मेरे जिस्म का मुझ पर हक़ है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वली नफ्सि का अलै का हक़ुन, हदीस में आया है, मेरे जिस्म का मुझ पर हक़ है, इस नीयत से खा रहा हूँ। दूसरा ये है कि मैं ये खाना खाऊँ, जिस्म को ताकत मिलेगी, उसको अल्लाह पाक की इबादत में सर्फ़ करूँगा। तीसरा, रिस्क हलाल कमाना और खाना हलाल खाना हुज़ूर अलैहिस्सलाम की भी सुन्नत है,
आप अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाह पढ़कर दाएं हाथ से अपने सामने से खाना खाते थे, मैं इन सुन्नतों की नियत करके खाना शुरू कर देता हूँ। अब आप देखें ना कितनी बेहतरीन नियत है, इखलास पर मबनी है। खाना वैसे ही हम दिन भर में खाते हैं, दो मरतबा तीन मरतबा, लेकिन अगर हम ये ज़ाविया निगाह बदल ले कि खाना ज़ात के लिए नहीं खाना है, भाई क्यों खाऊँ? आप अलैहिस्सलाम खाना खाते थे, आपकी इत्तिबा में आपकी सुन्नत पर अमल करते हुए बिस्मिल्लाह पढ़ लूँ दाएँ हाथ से अपने सामने से, सारी सुन्नतों पे भी अमल हो जाएगा और मेरे जिस्म का मुझ पर हक़ है, इस नियत से खाऊँगा, जिस्म को ये ताकत पहुँचेगी, इस ताकत को अल्लाह की रज़ा में सर्फ करूँगा। कोई भी काम आप करेंगे इस नियत से, दुनिया का कोई भी काम है, इंसान थोड़ी देर के लिए ज़ाविया निगाह बदल ले, वो काम दुनिया का काम दीन में बदल जाएगा और वो दुनिया के काम आपके लिए बाइस अजर बन जाएगा। उलमा ने लिखा है दीन पर अमल करना कोई मुश्किल नहीं है। आज हम समझ रहे हैं ना, ये हमें बहुत मुश्किल लगता है, अरे कौन यार भाई सूफ़ी बनना पड़ेगा, मुल्ला बनना पड़ेगा, मौलवी बनना पड़ेगा, कौन सूफ़ी बनेगा, शायद ये उनका काम है। ये हर मुसलमान का काम है और बहुत आसान है। एक आम आदमी जो सुबह घर से निकल रहा है, रात गए तक आ रहा है, वो अपने इस पूरी दुनिया के कामों को दीन बना सकता है। अपने फ़राइज़ नमाज वाजिबात वो अपना अदा करने ज़रूरी है, जमात नमाज जमात के साथ हो, नमाज नहीं छूटे और वाजिबात नहीं छूटे, हुकूक में कोताही ना हो, बाकी नॉर्मल काम इंसान करे। कोई ड्राइवर है, गाड़ी चला रहा है, भाई मैं हक हलाल कमाने की नियत से ये काम करूँ। कोई दफ्तर में बैठ रहा है, कोई दुकान पर बैठ रहा है, कोई भी काम है दुनिया का, वो सब के सब क्या बन जाएगा? वो दीन बन जाएगा। तो इखलास की बरकत से, ज़ाविया निगाह बदलने से हमारी ये दुनिया दीन में बदल जाएगी, दुनियावी काम दीनी कामों में बदल जाएंगे और हर काम बाईस अजर। रात को सोना होता है, हम इसलिए सोते हैं कि एक रूटीन है, नींद आ रही है, लेकिन मैं सोने से पहले नियत कर लूँ कि सोना भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, इस नियत से सो जाऊँ, इस नियत से सो जाऊँ कि मेरे जिस्म का मुझ पर हक़ है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस नियत से सो जाऊँ कि आराम करूँ और ताकि सुबह बेदार होकर जमात से नमाज पढ़ूँ और दिन भर चुस्ती के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए तिजारत और काम कर लूँ, अमल कर लूँ। आपका सोना भी इबादत बन जाएगा। तो दीन पर अमल करना मुश्किल है, आसान है? बहुत आसान है। बस इतना है कि ये थोड़ा सा ज़ाविया निगाह बदलना है, सोच जिसको कहते हैं ना, सोच सोच के रुख को बदलना है। आज कोई भी काम करते हुए ना कोई जहन में नियत होती है, ना कोई सोच होता है, बस अंधाधुन हम चल रहे, काम चल रहे, काम हो रहे, यही काम तो रूटीन के वैसे भी हम कर रहे हैं हमने, लेकिन सिर्फ इसमें हम ज़रा नियत बदल लें। हर काम में नियत बदलेंगे, हर अमल सवाब बनेगा, हर हर अमल सवाब बनेगा। कोई अमल आपका अजर व सवाब से खाली नहीं होगा। मियाँ बीवी के जो हकूक़ है ज़ौजैन के, वो भी इंसान सुन्नत की नियत से अदा करे और अपने लिए नेक सालेह औलाद की नियत से करे, वो भी अजर का बाइस बनेगा। सिर्फ ज़ाविया निगाह बदलना है। तो मकसद सिर्फ अर्ज़ करने का ये है कि हम जो भी काम करें उसमें अल्लाह की रज़ा को मद्देनज़र रखें, और ख़ुदा ना खास्ता आज शैतान हमें इस रास्ते पर लगा रहा है। आमाल बहुत हो रहे हैं, आमाल की कमी नहीं है, नमाजी भी बहुत है, सदका खैरात करने वाले भी बहुत है, दीन का काम करने वाले भी बहुत है। असल चीज़ इखलास। एक हदीस आखिर में सुनाता हूँ कि हदीस में आता है आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन तीन अफराद को पेश किया जाएगा अल्लाह पाक के सामने, बहुत डरने वाली बात है। एक लाया जाएगा क़यामत के दिन के जो सखी होगा और अपना माल हर नेक काम में खर्च किया होगा भरपूर अंदाज में, आसान नहीं है। अल्लाह पाक फरमाएंगे भाई क्या लाए, अल्लाह आपने जो माल दिया पूरी ज़िंदगी उसको खर्च किया, फ़लाँ शोबे में, फ़लाँ शोबे में, फ़लाँ जगह, फ़लाँ जगह। अल्लाह पाक फरमाएंगे झूठ बोलते हो, इसलिए खर्च किया था लोग तुम्हें सखी कहे, तुम्हारी तारीफ़ हो, इतना सखी आदमी है, तुमने मेरी रज़ा के लिए नहीं किया था, वो तुमने लोगों की तारीफ़ सुनने के लिए, शोहरत के लिए, और दुनिया में वो तुम्हें मिल गई, फरिश्तों को कहा जाएगा इसको जहन्नम में उंदे मुँह डाल दो। एक आलिम को लाया जाएगा, पूरी ज़िंदगी दीन का काम किया, इल्म फैलाया और दर्स व तदरीस और इल्म के इफ़्शा में क्या लाया, कहेगा अल्लाह आपका इल्म पढ़ा
और पढ़ाया बेशुमार लोगों को। अल्लाह पाक फरमाएंगे झूठ बोलते हो इसलिए पढ़ाया कि लोग तुम्हें बड़ा आलिम कहें। वो कह दिया गया हुक्म होगा इसको भी जहन्नम में डाल दो। फिर एक मुजाहिद को लाया जाएगा जिसने जिहाद किया होगा, अल्लाह के रास्ते में गर्दन कटाई होगी, जान से क्या चीज़ कीमती, उससे भी पूछा जाएगा अल्लाह एक जान थी कीमती वो आपके लिए पेश किया। अल्लाह पाक फरमाएंगे झूठ बोलते हो इसलिए लड़े ताकि लोग तुम्हें बहादुर कहें, तुम्हारी तारीफें हों, वो हो गई दुनिया में जहन्नम में डाल दो। तीन अफराद का तस्किरा है, इसलिए उलमा ने लिखा कि ये तीन काम वो हैं जो बहुत आला दर्जे के काम हैं, आला दर्जे। अपना माल खर्च करना ये मामूली सिफत नहीं है, बहुत बड़ी सिफत है। इल्म को अपनी मेहनत के साथ बरसों में हासिल करना और फिर उसको फैलाना बहुत मुजाहिदे वाला काम है। और जिहाद में जाना, मैदान में जाना और अपनी गर्दन तक कटा देना ये कोई बुजदिलों का काम नहीं है। लेकिन ये बताना चाहते हैं कि खुदा ना खास्ता अगर इतने बड़े कीमती आमाल भी इखलास से खाली हुए तो अंजाम ये है। जब इन तीन बड़े कामों का अंजाम ये है इखलास के बग़ैर, तो ये मतलब नहीं है कि सिर्फ ये तीन बाकी चाहे इखलास से खाली हो, तो बाकी तो इससे बहुत नीचे के आमाल हैं, उसमें अगर इखलास ना हो तो उसका अंजाम क्या होगा। तो दीन का कोई भी शौबा है, चाहे हम इबादत कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, हज उम्रे पे जा रहे हैं, रोज़ा रखते हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं, जी मुझ शैतान ने हमें इस पे लगाया, खर्च तो मैं बहुत कर रहा हूँ लेकिन दूसरी तरफ इसको भी बताया, इसको भी बताया, इसको भी बताया, पता है वो फलां जो है ना वो इदारे इसमें मैं बड़ी फंडिंग करता हूँ, फलां जगह पर तो बस वो बहुत बस बता मैं नहीं सकता लेकिन बहरहाल मैं देता हूँ। शैतान इस रास्ते पर आज लगाता है बाज़ दफ़ा कि बस एक कम अज़ कम एक इशारा छोड़ दूँ। बाज़ दफ़ा हम कहते हैं ना कि बस वो मैं बताना तो नहीं चाहता लेकिन बस मैं बहुत वो करता हूँ, बता दिया ख़त्म हो गया किस्सा, कुछ बाकी नहीं रहा। इसी तरीके से अगर खुदा ना खास्ता इल्म का मकसद किसी को मरूब करना है, अपनी तारीफ़ें करवानी है कि मैं बड़ा आलिम हूँ, हाफिज़ हूँ, क़ारी हूँ, मुफ्ती हूँ, और दिखलावा मकसूद हो तो ये सब के सब ज़ाया है। अल्लाह के रास्ते में जान पेश करना इससे बढ़कर क्या हो सकता है। कोई भी दीन का शौबा है, मैं दावत में तबलीग में जुड़ा हूँ, मैं दर्स व तदरीस के साथ जुड़ा हुआ हूँ और मैं दीन के किसी भी शौबे में हूँ, जिहाद में लगा हुआ हूँ, बरसरे पेकार हूँ, या मैं सदका खैरात इन्फाक करता हूँ, लेकिन इखलास ज़रूरी है। हर अमल इखलास चाहता है कि मेरा ये अमल सिर्फ़ अल्लाह की रजा के लिए हो, न कोई किसी को दिखलाने के लिए, मरूब करने के लिए कारगुजारियाँ सुनानी मकसूद हो, न मरूब करने के लिए जो है अपने भाई में इतनी जगहों पे पढ़ाता हूँ, इतने कोर्सेज हो रहे हैं, इतनी तरतीबें चल रही है, इतना माल मैं खर्च कर रहा हूँ, कोई भी शौबा है, बस असल चीज़ इखलास है। यही चीज़ क़यामत के दिन काम आएगी। खुदा ना खास्ता शैतान इस रास्ते पे लगाता है, अमल हम बहुत करते हैं लेकिन दूसरी तरफ दिखला हुआ शोहरत का जो जज्बा दिल में आता है वो सारा अमल बेकार चले जाता है। तो अमल जो करें एक इखलास हो, दूसरा उसको सही तरीक़े पर हो कि वो अमल हुज़ूर अलैहिस्सलाम के मुबारक तरीक़े पर होना चाहिए। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته।